कैसे नकल्स को क्रैक करना बहुत सेटिस्फाइंग लगता है। आपने भी नकल्स को क्रैक किए होंगे, लेकिन एक बार इस वीडियो को देखो। इस वीडियो में एक साथ मिलकर 500 लोगों ने अपने नकल्स क्रैक किए थे। हाँ, आपने बिल्कुल सही सुना। 2, 1. ये ऑडियो मुश्किल से 3-4 सेकंड तक रहा होगा, लेकिन ये बहुत ज्यादा सेटिस्फाइंग था। हमें तो वीडियो में से ही देखकर सेटिस्फैक्शन मिल जाता है। सोचिए जो लोग यहाँ पर प्रेजेंट होंगे उनको कितना ज्यादा मजा आया होगा। ये ऐसी छोटी छोटी चीजें हैं जो कि हमारे ब्रेन को अलग लेवल का सेटिस्फैक्शन देते हैं, और कई बार तो ये चीजें आदत बन जाती है। और हाँ, ये वीडियो को लाइक नहीं किया तो इसे लाइक करके चैनल में सब्सक्राइब मार दो यार। तो मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय।